12 जून की एक आम दिन अहमदाबाद एयरपोर्ट पर किसे पता था ये उड़ान आखिरी साबित होगी। एयर इंडिया की फ्लाइट बोइंग 787 ने 1:38 पूर्व दोपहर पर उड़ान भरी। सब कुछ सामान्य लग रहा था, लेकिन कुछ ही सेकंडों में दोनों इंजन ने काम करना बंद कर दिया। पायलट्स ने मेडे कॉल दी, जिसका मतलब है हेल्प मी, इंजन फेल हो गए हैं। प्लेन शहर की छतों के ऊपर से खतरनाक तरीके से गुजरने और उतरने लगा। जमीन केवल 625 फीट दूर थी और फिर मेघानी नगर इलाके में स्थित एक डॉक्टर्स हॉस्टल से टकराते ही भयानक विस्फोट हुआ। 240 से ज्यादा लोग मारे गए। रेस्क्यू टीम पहुंची, लेकिन बहुत देर हो चुकी थी। हम उन्हें कभी नहीं